हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू। तो आज हम देखेंगे कि अपने ट्रेन को कैसे फाइंड कर सकते हैं, लाइव ट्रेन लोकेशन। तो सबसे पहले आप अपना प्ले स्टोर ओपन कर लीजिए। उसके बाद यहाँ सर्च करेंगे हम वेयर इज़ माई ट्रेन। तो देखा आपने फ्रेंड्स, हमें ये यहाँ पर सर्च करेंगे वेयर इज़ माई ट्रेन। उसके बाद यहाँ से हमें डाउनलोड कर लेना है। मैंने इसे पहले ही डाउनलोड कर चुका है, इसलिए मैं इसे ओपन करूँगा। तो आप देख सकते हैं, तो ये इसे ओपन करते ही आपके सामने ऐसा लोगो आएगा। तो आपको ट्रेन कैसे सर्च करनी है, तो आपको कहाँ से कहाँ जाना है, ठीक है। तो हम यहाँ सर्च कर लेते हैं उदगीर से मुंबई। देखिए मुंबई। उसके बाद आपको यहाँ पर फाइंड ट्रेन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो 8:52 PM को यहाँ उदगीर से गाड़ी है और 7:55 AM को वो गाड़ी मुंबई को छोड़ेगी। तो ये गाड़ी कब है आप देख सकते हो यहाँ पे। ये गाड़ी एक संडे को है और एक ट्यूसडे को है। तो देखा 2 दिन उदगीर से गाड़ी है, तो हम इसे चेक करते हैं। तो देखिए अभी नॉट स्टार्टेड फ्रॉम उदगीर। आप देख सकते हैं, ये रहा हमारा स्टेशन। आप देख सकते हैं छत्रपति शिवाजी स्टेशन। यहाँ पर आपको टाइमिंग भी दिखाएगी, ये देखिए कब पहुँचेगी मुंबई पे, देखिए। तो ऐसे आप अपने ट्रेन को फाइंड कर सकते हैं। ये मेरा सेकंड वीडियो है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। जब तक के बाय।